हेलो गाइस, वेलकम टू माय फर्स्ट व्लॉग। दोस्तों, कई लोग कहते हैं कि मैं एक बंदर हूँ, इसलिए मैं व्लॉगिंग नहीं कर सकता, लेकिन मुझे इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता। दोस्तों, वैसे मैं एक ट्रैवलर हूँ और आज मैं आपको ले जाने वाला हूँ एक न्यू मॉल में। तो फाइनली अब हम पहुंच चुके हैं न्यू मॉल के बाहर। अब चलिए चलते हैं अंदर। गाइस, सिक्योरिटी हमेशा हमारी सेफ्टी के लिए होता है। इसमें थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन ये जरूरी है।